सभी साथियों को नमस्कार। साथियों, मैं मोनू त्यागी आपके सामने। साथियों, आज बात करते हैं कोरोना वायरस के चलते हुए जो हम लोग घरों में हैं, और यह कोरोना वायरस एक महामारी का रूप ले चुका है, यह सभी जानते हैं। लेकिन हमारे घरों में रहने से, हमारा जीवन थमने से ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं प्रकृति अपने उसी रूप में आ रही है। तो वो क्या परिवर्तन प्रकृति में हमें देखने को मिल रहे हैं, उन्हीं को मैंने अपनी इस कविता की पंक्तियों में उतारने की कोशिश की है। उम्मीद करूंगा आपको साथियों समझ भी आएगी और पसंद भी आएगी। सुनिएगा। हर घर से आवाज आने लगी है, हर घर से आवाज आने लगी है, लगता है मौत पहरा लगाने लगी है। हर घर से आवाज आने लगी है, लगता है कोई मौत पहरा लगाने लगी है। इन हवाओं से दुर्गंध नहीं आती अब, इन हवाओं से दुर्गंध नहीं आती अब, परिंदों की आवाज भी कानों में कुछ गीत सुनाने लगी है। अब हर घर से आवाज आने लगी है। सूरज की किरणें भी पहले जैसा बिंब बनाने लगी हैं, और ये आंखें अब दूर तलक का दिखलाने लगी हैं। अब हर घर से आवाज आने लगी है। आसमान के वास्तविक रंगों की पहचान हो जाने लगी है, और यह रात भी तारों से अंबर को सजाने लगी है। अब हर घर से आवाज आने लगी है। देखें चलचित्र गंगा और यमुना के तट के भी, लगता है बहती जल तरंग भी कल कल की धुन सुनाने लगी है। अब हर घर से आवाज आने लगी है। देखकर परिवर्तन प्रकृति को इंसान को अपनी करतूतें याद आने लगी हैं। मन में आत्मग्लानि घर कर जाने लगी है। अब हर घर से आवाज आने लगी है। जिन्हें गुरूर था कि हम हैं आधुनिकता के स्तंभ, अब मूक दर्शक बने देखें घरों से। जिन्हें गुरूर था कि हम हैं आधुनिकता के स्तंभ, अब मूक दर्शक बने देखें घरों से। तेरी गंदगी से मैली धरा अब स्वतः ही अपने वास्तविक रूप को अपनाने लगी है। अब हर घर से आवाज आने लगी है। तो कहीं ना कहीं साथियों, ये अमूलचूल परिवर्तन हमें देखने को मिल रहे हैं। तो हमें लॉकडाउन के बाद भी कहीं ना कहीं इनका पालन करना चाहिए कि इस धरा को हम प्रदूषित होने से कैसे बचाएं। धन्यवाद, नमस्कार।